बुंदेलखंड राज्य के ललितपुर में तालबेहट के किले को राजा मर्दन सिंह ने सन 1850 में बनवाया था। राजा मर्दन ने तालबेहट का किला अपने पिता प्रहलाद सिंह को दिया था। अक्षय तृतीया के दिन ललितपुर की 7 लड़कियां नेक मांगने किले में गईं। लड़कियों की खूबसूरती को देखकर राजा प्रहलाद सिंह की नीयत खराब हो गई और उन्होंने सभी लड़कियों का बलात्कार किया। इसके बाद सभी लड़कियों ने वहीं किले के बुर्ज से कूदकर अपनी जान दे दी। आज भी लोग कहते हैं कि उनकी आत्माएं भटक रही हैं और उनकी चीखने की आवाजें हमेशा सुनाई देती है। उन सभी लड़कियों की पेंटिंग वहीं बनी है। ग्रामवासी उस गांव में कोई भी त्योहार नहीं मनाते। गांव की महिलाएं उन लड़कियों की पूजा करती हैं। अब यह किला भूतिया खंडहर हो गया है। किले के पास में ही मानसरोवर झील है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें।